फनी साउंड इफेक्ट ये एक ऐसा हथियार है जो आपका वीडियो में चार चांद लगा देता है। चाहे आपका कॉमेडी चैनल हो या ब्लॉगिंग चैनल हो या गेमिंग चैनल हो, आप सभी को वीडियो एडिट करते समय फनी इफेक्ट साउंड का ज़रूरत तो पड़ता है। मगर आप क्या करते हो, यूट्यूब पे घंटों सर्च करते हो फनी इफेक्ट साउंड डाउनलोड करने के लिए। मगर आपको कोई वीडियो में फनी इफेक्ट साउंड दिख भी जाता है, उसमें आपको कट करना पड़ता है, लेकिन आपको क्लियर फनी इफेक्ट साउंड नहीं मिलता है। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको ऐसा एक वेबसाइट के बारे में बताया जो कि आप अनलिमिटेड फनी इफेक्ट साउंड को डाउनलोड कर सकते हो, वो भी फ्री में। आप ट्रेंडिंग वाला फनी इफेक्ट साउंड को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपको ऊपर सर्च बार में आपको लिखना है www.mixkit.com करके आपको लिखना है। इस तरीके से दोस्तों आपको लिखना है www.mixkit.com करके आपको लिखना है। और दोस्तों, आपको जो ये फर्स्ट वेबसाइट दिखा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं मिक्स किट का इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे देखिए स्टॉक वीडियो आपको मिल जाएगा 45,000 क्लिप। स्टॉक वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हैं, 45,000 क्लिप आपको यहाँ पे वीडियो मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको देख सकते हो म्यूजिक, स्टॉक म्यूजिक आपको ट्रैक वाला 1,000 मिल जाता है। साउंड इफेक्ट आपको 3,000 मिल जाता है। वीडियो टेम्पलेट आपको 8 से 51 मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अगर म्यूजिक चाहिए तो म्यूजिक पे क्लिक करना है, साउंड इफेक्ट चाहिए तो साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। तो साउंड इफेक्ट पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे साउंड इफेक्ट में क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड इफेक्ट करके यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको प्ले करके इसको आपको मैं सुनाता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट आपको मिल जाता है, जो कि आपको यहाँ पे किस कैटेगरी में आपको चाहिए, फनी चाहिए या टेक्नोलॉजी चाहिए या एनिमल्स का चाहिए या ट्रांसपोर्ट का चाहिए या ह्यूमन का चाहिए, जिस भी कैटेगरी में आपको चाहिए। मैं फनी पे क्लिक करता हूँ। ये देखिए फनी पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं यहाँ पे आपको फ्री में फनी साउंड इफेक्ट मिल जाता है, जो कि आपको यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे फनी साउंड इफेक्ट आपको मिल जाता है। आप देखिए इस तरीके से दोस्तों आपको बहुत सारा यहाँ पे फनी साउंड इफेक्ट मिल जाता है। जो भी आपको पसंद आए वो वाला आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे डाउनलोड का ऑप्शन दिखा रहा होगा, इस पर आपको जैसे जैसे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ऊपर की तरफ डाउनलोड हो गया है। देखिए तो इस तरीके से दोस्तों आपको बहुत सारा फनी साउंड इफेक्ट मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको वीडियो क्लिप भी मिल जाता है। यहीं पे इसी वेबसाइट पे आपको वीडियो क्लिप भी मिल जाएगा। तो चलिए मैं इसको थोड़ा बैक आता हूँ और यहाँ पे देखिए वीडियो पे जैसे वीडियो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा वीडियो क्लिप भी यहाँ पे मिल जाता है। देखिए किस कैटेगरी में आपको वीडियो क्लिप चाहिए आपको मिल जाता है। एनिमल वाला, ट्रांसपोर्ट वाला या टेक्निकल वाला, जिस भी कैटेगरी में आपको चाहिए यहाँ पे वीडियो क्लिप, बहुत सारा वीडियो क्लिप आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक न्यू फ्रेश वीडियो में। बाय।